अस्सलाम वालेकुम। परेशान होने वालों को कभी ना कभी सुकून मिल ही जाता है नफीस भाई, लेकिन परेशान करने वाले हमेशा सुकून की तलाश में रहते हैं। जाने वो कैसे मुकद्दर की किताब लिख देता है, जाने वो कैसे मुकद्दर की किताब लिख देता है, सांसें गिनती की और ख्वाहिशें बेहिसाब लिख देता है। अस्सलाम वालेकुम साहब, परदेश में रोटी कमाना बहुत बड़ी बात है। नहीं नफीस भाई, रोटी कमाना कोई बड़ी बात नहीं, फैमिली के साथ बैठकर रोटी खाना ये बहुत बड़ी बात है। इसकी कदर परदेशियों से पूछें जो अपने घर अपने मुल्क को छोड़कर दूर कमाने के लिए गए हैं। ना पूछो कैसे कटते हैं दिन परदेश में, ना पूछो कैसे कटते हैं दिन परदेश में। यहाँ मुनाफिक बसते हैं मोमिन के बेस में। परेशानियाँ हैं कुछ गमे रोजगार की, परेशानियाँ हैं कुछ गमे रोजगार की, वरना कुछ नहीं है अजनबियों के देश में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जहाँ छोटों की जुबानें बड़ी हो जाए ना, वहाँ बड़ों की इज्जत कम हो जाती है। तल्लुकात अक्सर कसूर से नहीं, जहन के फतूर से खराब होते हैं। अगर आप किसी का बुरा नहीं चाहते तो कोई भी आपका बुरा नहीं कर सकता। मैं जानता हूँ वो कभी ना कभी बदलेगा मेरी तकदीर, मैं जानता हूँ वो कभी ना कभी बदलेगा मेरी तकदीर। नफीस भाई, वो मेरा भी तो खुदा है। अस्सलाम वालेकुम। बर साहब, ये भाई ने कमेंट्स किया है, कभी पॉजिटिव भी सोच लिया करो। अस्सलाम वालेकुम। आप कितने भी अच्छे बन जाओ तब भी आपको बुरा कहने वाले लोग मौजूद होंगे। खुद में काबिलियत पैदा करें, दूसरों में नुक्स निकाल कर खुद को काबिल साबित मत करें। घायल तो यहाँ हर एक परिंदा है, घायल तो यहाँ हर एक परिंदा है, फिर भी जो उड़ जाए नफीस भाई वो ही जिंदा है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कदर तो किरदार की होती है, वरना तो साया भी इंसान से बड़ा होता है। जब अपनों में मक्कार गद्दार दोगले और मुनाफिक पैदा हो जाएं, तो मैदान में खड़ा शेर भी कुत्तों से हार जाता है। नफीस भाई, बना के फकीरों का हम बेस गालिब, बना के फकीरों का हम बेस गालिब, तमाशा अहले करम देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी लगता है कि सब छोड़ के दूर चला जाऊं, कोई मुझे समझने वाला नहीं, किसी को फर्क नहीं पड़ता कि मैं खुश हूं दुखी हूं। जिसे जितना प्यार देता हूं वो उतना ही हर्ट करता है, जिसे जितनी अहमियत देता हूं उतना ही दिल दुखाता है। लाख कोशिश कर लूं किसी को खुश नहीं कर पाता। नफीस भाई, अपना सब कुछ देकर भी किसी का दिल नहीं जीत पाता। मोहब्बत के लिए, खुशी के लिए रिश्ता जोड़ता हूं, पर बदले में और दर्द मिलता है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। रुलाने में अक्सर उन्हीं लोगों का हाथ होता है जो हमसे हमेशा ये कहते हैं तुम हंसते बहुत अच्छे लगते हो। वक्त का पता नहीं चलता अपनों के साथ, लेकिन अपनों का पता चलता है वक्त के साथ। बड़ी जल्दी सीख लेता हूँ मैं जिंदगी का सबक, गरीब आदमी हूँ बात बात पर जिद नहीं करता। दूसरों से जलने वाले हम नहीं, दूसरों से जलने वाले हम नहीं नफीस भाई, मगर हमसे जलने वाले भी कम नहीं। अस्सलाम वालेकुम। क्या बोल रहे हैं बात साहब, इज्जत करो, उसकी इज्जत करो जो डिजर्व करता है, उसकी इज्जत मत करो जो डिमांड करता है। जब हम मुश्किल में होते हैं तो हम अपनों को तलाश करते हैं, जिनको तलाश करना पड़े वो अपने नहीं होते नफीस भाई। न जाने किसकी साजिशों का शिकार हो गए हम, न जाने किसकी साजिशों का शिकार हो गए हम। दिल को जितना साफ रखा उतना ही गुनाहगार हो गए हम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सब जरूरतों के रिश्ते हैं, जरूरतें खत्म रिश्ते खत्म। मेरा वक्त देखकर मेरा साथ छोड़ने वालों, एक बात जरूर याद रखना, वक्त बदलते देर नहीं लगती। छोटी सी बात दिल को चुप जाए तो जिंदगी के रास्ते बदल देती है। अब डर लगता है उन लोगों से, अब डर लगता है उन लोगों से नफीस भाई जो दिल में भी दिमाग रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। दर्द को झेलने के तरीके दिए जाएं, दर्द को झेलने के तरीके दिए जाएं। मैं अगर जिंदा हूं तो मुझे जिंदा रहने दिया जाए। मैं कौन हूं, मैं क्यों हूं, ऐ जिंदगी मुझे दो पल सुकून दिया जाए। खुदा दुनिया और रिश्तेदारों के बहुत से ताने झेला हूं मैं, हमेशा सिर्फ और सिर्फ नफरत की तरफ कतीला हूं मैं। मुद्दतों से देखा नहीं तो सोचा मर गया होगा, साया चलता है मेरी माँ का मेरे साथ, साया चलता। ख्वाबों को आंखों से मना करती है, ख्वाबों को आंखों से मना करती है, नींद हमेशा मुझसे धोखा करती है। सोच रहा हूँ इश्क दोबारा कर लूँ मैं, वैसे भी तो सारी दुनिया करती है। बारिश मेरे रब की ऐसी नेमत है, रोने में आसानी पै। अरे बुरे हैं हम खुद कहते हैं, अरे बुरे हैं हम खुद कहते हैं, आप तो अच्छे हैं फिर क्यों दुखी रहते हैं। दोस्ती में दूरियां तो आती रहती हैं, दोस्ती में तो दूरियां आती रहती हैं, मगर दोस्ती दिलों को मिला लेती है। वो दोस्ती ही क्या जो नाराज ना हो, वो दोस्ती ही क्या जो नाराज ना हो, पर सच्ची दोस्ती दोस्तों को मना लेती है। दोस्तों